ये बेचारी कोयल कभी माँ नहीं बन पाती और माँ बनने की आस लेकर शहर आती है। शहर आकर दुनिया के सबसे बड़े अस्पताल में इलाज करवाती है, लेकिन इलाज होने के बावजूद वो माँ नहीं बन पाती। तो थक हार कर बेचारी कोयल गांव लौटकर जड़ी बूटियों वाले हकीम को अपनी सारी बात बताती है। हकीम कोयल को माँ बनाने वाली जड़ी बूटी पिला देता है और फिर कोयल वापस लौटकर अपने घोंसले में बैठ जाती है। अगले दिन कोयल उसी घोंसले में अंडे देती है, जिनसे कुछ दिनों बाद बच्चे बाहर निकल आते हैं। कोयल अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी दिन बिताने लगती है। एक दिन बेचारी कोयल अपने बच्चों के साथ दाना चुग रही होती है, तभी अचानक उसे हार्ट अटैक आ जाता है। बेचारी कोयल मर जाती है। ये सब देखकर बच्चे बहुत रोते हैं, लेकिन फिर भी अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।